आज हमारे पास आई हुई है बलेनो। देखिए ये ऐसे जो है इसका टुकड़े टुकड़े हो गए। हम लोग इसने को रिपेयर किए हैं, रिपेयर करके देखिए ऐसे हो गया है। अब हम लोग इसको कटर पॉलिश वॉलिश करके पेंट वेंट मार के अच्छे से बना देंगे बेहतरीन। आप हमारे यहाँ टुकड़ों में बम्पर लेके आइए और नया बम्पर बनवा के लेके जाइए। कोई भी बम्पर हो, कोई भी गाड़ी हो, टुकड़ों में लेके आइए। बम्पर कुछ भी लेके आइए, बना के हम देंगे।